Hello friends, today we are going to see what we are growing in our home garden, or what plants we have planted in our balcony. So see, the first thing we can see is that कि हमने एक अच्छे से शेल्फ बनाए हैं यहाँ पे, एक दो तीन, यहाँ पे एक तीन शेल्फ ऐसे यहाँ पे बनाए हैं और हमने यहाँ पे एक तीन शेल्फ बनाए हैं. तो ये हमने काफ़ी अच्छे एक अरेंजमेंट किया है. तो मैंने इस अरेंजमेंट इस हिसाब से किया सो दैट आई कैन अरेंज लॉट ऑफ प्लांट्स इन दैट. वी आर गोइंग समथिंग हियर, गार्लिक्स वी आर ग्रोइंग हियर एंड यू कैन सी दैट लॉट ऑफ गार्लिक्स हैज़ बीन ग्रोन. सम गार्लिक्स हैज़ बिकम हैव चेंज इट्स लीव्स हैज चेंज सम कलर्स लाइक दैट, बट इट इज alive. Okay, see, when the garlic leaves turns yellow, it means that indicates that it may not be going to survive for long. So we have I have planted this garlics around 1 month or 1.5 months ago, and it has been about 1.5 months. Or isme ye baat hai ki agar bahut sare log soch rahe hain ki agar garlic jo hai hamara niche baith jaye, तो ये मेरे हिसाब से पॉसिबल तो नहीं हो पाएगा. क्योंकि क्या बात है, क्योंकि जो गार्लिक्स का जो है ऐसा है सिस्टम है कि गार्लिक्स को कम से कम बहुत समय लगता है, 5 से 6 महीना. और गार्लिक्स का जो ये जो ब्रांचेस है ना, ये काफ़ी मोटा हो जाता है, जो गार्लिक्स का जो नीचे बैठते हैं गार्लिक्स. तो इसमें हमारे अपार्टमेंट्स में तो जो बैल्कनी डालते हैं तो उसमें तो गार्लिक्स बैठना तो काफ़ी ये होगा, मतलब बैठने की संभावना कम है. लेकिन अगर हमने गार्लिक्स इसलिए लगाया है, लहसुन इसलिए लगाया कि हम इसके जो लीव्स हैं ये काफ़ी अच्छा है, इसको आप सब्ज़ी में डाल सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा है. इट्स वेरी हेल्दी टू ईट दिस लीव्स एंड इट्स लीव्स आर वेरी हेल्थी एंड इट्स ऑल्सो इट एड्स टेस्ट टू द फूड एंड इट्स मच मोर बेटर दैन द वट वी गेट द ड्राइड गार्लिक्स. इट्स वेरी फ्रेश एंड इट इज़ हैविंग एंड इट हैज़ मोर हेल्थ बेनिफिट्स, आई कुड से दैट. See, we are now here going to see that here we are growing some potatoes. We have given some limited space here, so see, you can see that the potato plants is just facing some kind of a problem. It is not able to grow upwards. Means potato का जो आलू का जो पेड़ थोड़ा लंबा होता है और इसमें थोड़ा कम जगह बचेगा, तो इसलिए इतना जो है वो ग्रोथ नहीं हो पा रहा है इसका. तो ये जो आलू का जो पेड़ है ये अपने साइड में इस तरह से अलाइन कर रहा है अपने साथ को, तो ताकि ये जब बाहर आ जाए किसी तरह से, ताकि इट कैन ग्रो प्रॉपरली. सी, वी आर ग्रोन हियर सम पोटैटोस हियर एंड वी कैन सी दिस हियर पोटैटो प्लांट्स आर देयर एंड दिस पोटैटो प्लांट इज बी इज अराउंड आई कुड से 21 डेज ओल्ड and it has grown quite very large. And we had spread some red chili powder here, red chili powder, so that the problem of ants and other kind of pests is sorted out here. Here we are having the chili plant. Chili plants also looks very fresh, very fine here. Now we are going to see this here. We have another potato plants. Potatoes we have cultivated, we have planted so much here. And another we have got a big I can say big container in which I am planning to plant some more potatoes. And here we can see that here we have garlics and potatoes and this is holy basil and another potato plant, and they are grown very much I could say here. I have used some organic compost, the compost that I have prepared by vegetable waste, dried leaves of plants. This is where I have plant. This is what I have used, and you can see that there is a lot of greenery. See, dried leaves, vegetable waste stores lots of energy, and when you make the compost, that can be used it very easily by their plants. And it takes some time to prepare some organic compost, but it's very eco-friendly and it's very, I could say it's very best fertilizer what you can get. It's and it is not at all expensive, you know. It is not a thing to worry about. See, we are preparing this fertilizers from our waste. Okay, so this is our bitter gourd plant, that is Karela plant. Karela plant is also very nicely growing here. You can see here it is taking the support of this frames, you know.
taking the supports of our grill, and it is just climbing up here. And see, here we had some garlic plants here. Garlics I have planted very less. I am planning to plant some more garlics. Here we have got lot of garlics, and here also we had some kind of I had some potato plant here, but I had now planted a groundnut plant. And you can see that the groundnut is about to sprout, and it will take around 4-5 days it may come up. And we have some here more garlics, and we have here the taro root plant which I have been talking about, which I have talked about in my previous videos. Now we had also here we have planted some potatoes here, and you can see that the potato plant has been sprouted and it has grown some around 1 inch tall. Okay, potato is a very best thing to grow in this season. आलू का पेड़ जो है, ये जो उगाने के लिए सबसे अच्छा मौसम है. आलू का पेड़ अक्टूबर नवंबर में लगाया जाए, अगर जितना जल्दी लगा सकते, मेरे हिसाब से अक्टूबर में ही लगा दिया जाए तो हम अच्छे अर्ली फरवरी स्प्रिंग में हम हार्वेस्ट कर सकते हैं आलू का पेड़. जितना थोड़ा लेट होगा तो थोड़ा लेट हमें आलू मिलेगा. और एक अपार्टमेंट में हम उगा रहे हैं तो इसमें लिए खेत में जो उगाते हैं तो उसमें ज़्यादा यील्ड, खेत में तो अच्छे सा यील्ड हमको मिल जाता है. बट जो ये जो मेरा फर्स्ट टाइम है जो हम आलू इसमें अपने से मैं उगा रहे हैं. पहले भी हमने आलू से उगाए थे बट उतना अच्छा हार्वेस्ट मिला नहीं था. बट इस बार हमने काफ़ी आलू के पेड़ लगाए और हम एक्सपेक्ट करते हैं इसमें कुछ अच्छा हार्वेस्ट मिल सके, हमें ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं. एंड वी आर डूइंग सम, एंड इट्स नॉट अबाउट जस्ट एक्सपेक्टिंग एवरीथिंग. यू शुड ऑल्सो हैव टू डू हार्ड वर्क हियर. यू नो यू शुड properly provide nutrients to this plant, properly water these plants, properly take care of the plants, properly protect the plant from the pesticides. आलू के पेड़ में से ज़्यादा pesticides लगते नहीं हैं, but तो भी हमें pests का ध्यान रखना चाहिए. And another plant we are, this is our chili plant, जो हमारे लाल मिर्च का जो पेड़ है, हमारे जो मिर्च का जो था वो हमने इसमें डाल दी इस गमले में, और ये मिर्च का पेड़ हो भी गया है. और and we have another in the second container also we are having a chili plant. And you can also see हमने इसमें भी आलू डाला था, इसमें भी आलू का स्प्राउट्स निकलना चालू हो चुका है. और आलू का जो पेड़ है थोड़े से बड़े हो चुके हैं, अराउंड 1/2 inch के हो भी चुके हैं. इट विल टेक सम टाइम. एंड दिस इज़ आवर अनदर बिग कंटेनर पोटैटो प्लांट्स. वी हैव 20, दिस इज़ अराउंड 22-23 डेज ओल्ड. एंड यू कैन सी दैट इट हैज़ ग्रोन अप टू अ वेरी लार्ज mark you can say. And we have here some more garlic plants here, and we have here another taro root plant. Okay, ये भी हमारे लहसुन के पत्ते हैं. एंड वी हैव हार्वेस्टेड अराउंड 3-4 times वी हैव हार्वेस्टेड दिस गार्लिक लीव्स. और हमने ये लहसुन का पत्ता हमने काफ़ी बार हार्वेस्ट कर भी चुका है, हमने सिर्फ एक बार लगाया, और हम बार बार हार्वेस्ट करते जा रहे हैं. और हार्वेस्ट करने का तरीका मैं अपने पिछले वीडियोज़ में बता चुका हूँ, वो भी देख सकते हैं. और एक बार हम लगा रहे हैं उसके लीव्स, काफ़ी बार बार हार्वेस्ट कर रहे हैं. लहसुन के बारे में हम दो चीज़ बोलते हैं. लहसुन जो होता है हमारा साल में दो बार होता है, तो हम एक स्टॉक रख लें अराउंड 3 kgs लहसुन अगर हम बाई कर लें ग्रॉसरी स्टोर से, और या फिर और 3 किलो अगर हम बाद में बाई कर लें, तो अराउंड 6 kg ऑफ स्टॉक ऑफ गार्लिक्स यू नो इज सफिशियंट फॉर ईयर्स फॉर अ फैमिली ऑफ 5 or 6 और अराउंड फैमिली ऑफ 3 or 4. Okay, and you can also plant these garlics in these small containers, large containers. But don't expect that it will. You will harvest the garlics. You can plant these garlics for this wonderful its leaves, and you its leaves just taste just much better than what we have the garlics. You know, because it is very much fresh. And the सबसे अच्छी बात ये है कि इस बार इसके leaves को harvest करने के बाद भी हम बार बार इसमें ये ग्रोथ होता रहता है, कम से कम काफ़ी हम इसलिए तो इससे इंश्योर होता है कि हमारा जो लीव्स का जो स्टॉक है, लीव्स का जो गार्लिक्स लीव्स का जो सप्लाई है वो हमेशा हमारा चलता रहे. अनदर थिंग वी हैव एडेड टू दिस प्लानिंग टू एड इज दैट
मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ इसमें कि कुछ और मॉडिफिकेशंस किया जाए हमारे साथ. इफ़ यू हैव सम अनदर आइडियाज जस्ट शेयर विथ दिस इन द कमेंट सेक्शन सो दैट आई कैन थिंक अबाउट दैट आइडियाज एंड आई एम ट्राइंग टू मेक बेस्ट ऑप्टिमम यूज ऑफ दिस स्पेस वट एवर स्पेस आई एम हैविंग हियर. अनदर फ्लावरिंग प्लांट्स में हम देखते हैं, फ्लावर प्लांट्स में हमारे पास है जैस्मिन के प्लांट, रोज के प्लांट और वी हैड सम अदर प्लांट्स ऑल्सो. वी हैड एक अरुल के पेड़ भी थे हमारे पास बट वो सारा सूख गया, मतलब काफ़ी ओल्ड हो गया था. और हमने यहाँ पे गुलाब के पेड़ को प्रूनिंग किया था. यू कैन सी दैट सम एक कली सी आ रही है, एक बर्ड्स आर जस्ट कमिंग हियर. यहाँ पे भी हमने काफ़ी प्रून किया था एंड वी आर एक्सपेक्टिंग दैट कि यहाँ पे भी आ सकता है. वी आर हियर हैविंग मलाबार स्पिनच प्लांट दैट इज़ ग्रोइंग वेरी वेल. इट इज़ बीन ग्रोइंग, इट इज़ अ स्लो ग्रोइंग स्पिनच प्लांट. स्पिनच बहुत तरह के होते हैं. ये जो स्पिनच है ये काफ़ी धीरे धीरे ग्रोथ करता है और अगर नॉर्मल स्पिनच चाहिए तो एक दो महीने में काफ़ी अच्छा ग्रोथ हो जाता है जो हम निकाल के खा सकते हैं बार बार. ये हमारे गार्लिक्स के यहाँ पे स्पिनच के प्लांट्स हैं. स्पिनच के लगाने से ये है कि हमारी एक प्राइवेसी भी बन जाता है और जैसे जैसे इस ग्रिल पे पूरे पत्ते छाने लगेंगे तो ये हमारा लोग ही ताकी झाकी नहीं कर सकते बाहर से, यू नो, एक प्राइवेसी भी मिल जाता है हमको अच्छे से. और वी हैव हियर पोटैटो प्लांट्स, रोज. तो हम एक समरी बनाते हैं हमारे पास क्या क्या प्लांट्स. और एक प्लांट तो बताने में भूल ही गया, ये है हमारा बीन्स प्लांट. इसमें भी हमने ऑर्गेनिक कंपोस्ट में डाला था और ये अच्छे से ग्रोथ कर रहा है. तो एक समरी हम जो बनाते हैं कि हमने इसमें हमारे जो गार्डन है इसमें हम क्या क्या ग्रोथ कर रहे हैं. हमारे पास चिली प्लांट है, रोज प्लांट है, जैस्मिन प्लांट है, पोटैटो प्लांट है, हमारे पास गार्लिक प्लांट है, बीन्स प्लांट है, वी आर हैविंग होली बैसिल, वी आर हैविंग चिली प्लांट्स. हमारे पास तीन तरह के चिली प्लांट है. ये जो चिली प्लांट है ये पतली वाली चिली प्लांट है, पतली मिर्च वाली चिली प्लांट है. और ये जो है ये हमने मिर्च जो है ये जो हमने सूखने के लिए रख दिया है इसी पेड़ में ताकि जब सूख जाए इसमें तो काफ़ी अच्छे से बीज बन जाए और इस बीज को हम अच्छे से फिर से प्लांट करके हम फिर से एक पेड़ मिल जाए हमें. ये पेड़ थोड़ा मुरझाया सा दिख रहा है, इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे तो फिर से ग्रोथ हो जाएगा ये, क्योंकि हम जब ये मिट्टी को देखते हैं इसमें लगता है थोड़ा कम पानी हो गया है क्योंकि अभी काफ़ी गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और इस चिली प्लांट को काफ़ी थोड़ा पानी का चाहिए रहता है. तो इसलिए हम इसमें फिर से पानी डाल देंगे और ये फिर से अच्छे से ग्रोथ हो जाएगा. वी आर हैविंग सम चिली प्लांट्स हियर. देखो यहाँ पे हमारा एक चिली हमें मिल भी रहा है, मिर्ची हमें आ भी गया है. यहाँ पे एक छोटा सा मिर्च का बड आया है. यहाँ पे भी थोड़े थोड़े मिर्च के बड्स आ रहे हैं. तो हम हैंड पॉलिनेट करते हैं, जब इस मिर्ची में जो सुबह में जो इसके फूल खिलते हैं उससे पॉलिनेट कर देंगे तो हमें मिर्च हमें मिलता रहेगा. ओके, हम कुछ अपने चैनल्स पे मॉडिफिकेशन करने की सोच रहे हैं. हम अब चैनल का नाम बदल के रिलैक्स चैनल से इंग्लिश चैनल्स रखने वाले हैं और भी थोड़े बहुत छोटे मोटे मॉडिफिकेशन हम इस बारे में हम करने वाले हैं. हमने कुछ अराउंड 22 पॉइंट्स बनाए हैं कि इस चैनल में हम क्या क्या अपलोड करें. सो एंड इट विल बी वेरी यूजफुल इंफॉर्मेशन दैट आई एम गोइंग टू शेयरिंग विथ यू. सो इफ़ यू वॉन्ट टू हैव सच काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन डू सब्सक्राइब टू माई चैनल. सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो.